ये देखिए इतना छोटा छोटा सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर लग रहा है। बहुत छोटे छोटे, वो देखिए ऊपर वहां पर। आप यहाँ आओगे तो आपको ये सारी चीजें देखने को मिलेगा। ये देखिए सारे खेलते हुए नजर आएंगे। और यहाँ से सीधा ये केव की तरफ, मतलब गुफा, ये ऊपर जा रही है ना सीढ़ियाँ, ये सीढ़ियाँ ही आपको वहाँ तक लेके जाएगी।